हेलो फ्रेंड्स। सोलिडकेम की इस वीडियो में हम बात करेंगे 2.5D मिलिंग का प्रोफाइल ऑपरेशन के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक पार्ट है मेरे पास, इस पे हम आउटर प्रोफाइल का एक टूल पाथ बनाते हैं। तो सबसे पहले हम सोलिडकेम में गए, न्यू मिलिंग, यहाँ से हम ओके करते हैं। और मशीन हमने सेलेक्ट किया यहाँ से Gmail 3x कोऑर्डिनेट सिस्टम। उसके बाद हमने यहाँ से टॉप कॉर्नर ऑफ मॉडल बॉक्स सेलेक्ट है मेरा, पे क्लिक किया, कॉर्नर में मेरा कोऑर्डिनेट बन गया। ओके, ओके, टारगेट बॉक्स के ऊपर स्टॉक डिफाइन करना है मुझे। स्टॉक के लिए हम चाहते हैं कि इसी शेप में हमारा स्टॉक भी दिखे, तो हम यहाँ से ओपन पार्ट किए, सॉफ्टवेयर में लेके आया, हमें राइट क्लिक, स्केच, कन्वर्ट एंटिटीज। अब इसको हम ऑफसेट करते हैं। ये 10 mm हमने ऑफसेट कर लिया है। इसको यहाँ से 28 10 कर देते हैं। इसको यहाँ से एग्जिट हो गया। यहाँ से हम इसको क्लोज करेंगे। ए सेव करने के लिए हमें एस करना है। और उसके बाद भी हम टारगेट जाते हैं। यहाँ से हम लेते हैं एक्सट्रूडेड बाउंड्री, और ये बाहर की चेन को हम क्लिक करते हैं। ये चेन ले लिया ऑटोमेटिक। ओके, अब हमारे पास मशीन है, कोऑर्डिनेट सिस्टम है, स्टॉक है। स्टॉक में हम देख लेते हैं स्टॉक मेरा कैसा दिख रहा है। यहाँ से हम शो करेंगे स्टॉक हमारा इस टाइप का स्टॉक है, और टारगेट मेरा पार्ट है। तो हम प्रोफाइल ऑपरेशन लेते हैं। कोऑर्डिनेट मेरा ये आ रहा है, मैक 1 पोजीशन 1। यहाँ पे हम न्यू में गए, यहाँ पे हमने क्लिक किया, ये ऑटोमेटिक क्लोज चेन बना लेगा। ओके, उसके बाद हम टूल लेते हैं, एड मिलिंग टूल, एंड मिल लेते हैं 25 डायमीटर का। ओके, इसके पैरामीटर जो भी है हम यहाँ पे डालते हैं। बाय डिफॉल्ट 3500 आ रहा है, यहाँ पे 2000 डालते हैं, 1200 की फीट देते हैं। ये 100 फिनिश का फीट है, ये डेप्थ का फीट है, इसको 100 रखते हैं। इससे अभी लेना देना नहीं कुछ। लेवल में हम गए, अपर लेवल हमारा 0 रहेगा। ओके, हम चाहते हैं कि हमारा 0.5 ऊपर से आए चले, तो हम डेल्टा में हम कुछ वैल्यू दे सकते हैं। 0.5 यहाँ पे डेल्टा का सिंबल आ जाएगा। उसके प्रोफाइल डेप्थ और जो मालूम है तो हम मैनुअल इनपुट कर सकते हैं, नहीं तो हम मॉडल के पीछे क्लिक कर सकते हैं। ओके, डेप्थ ऑटोमेटिक ले गए। यहाँ से हम टेक्नोलॉजी में आते हैं। टेक्नोलॉजी में हमें फिनिश ऑफ करके रफ ऑन करते हैं। यहाँ पे वॉल ऑफसेट कुछ देना है तो भी दे सकते हैं, फ्लोर ऑफसेट। तो फ्लोर तो कुछ है नहीं मेरा, इसलिए फ्लोर ऑफसेट 0 रखते हैं। वॉल ऑफसेट 0.5 दे दिया। हम ज्योमेट्री में हमें देखना है हमारा कटर किस टाइप साइड है, राइट साइड है, लेफ्ट साइड है। ये हमारा बाहर है, ये सही है। और हम लेफ्ट करेंगे तो हमारा कटर अंदर चला जाएगा, सॉरी लेफ्ट रहेगा। इसके बाद लिंक को हम अभी नॉन रखते हैं। ओके, ये हमारा टूल पाथ बन गया, लेकिन हमारा डेप्थ बिल्कुल फुल डेप्थ में जा रहा है क्योंकि हमने डेप्थ ऑफ कट नहीं किया। यहाँ से हमें स्टेप डाउन देना है। टेक्नोलॉजी में हमने A1 mm का डेप्थ ऑफ दे दिया। ओके, इसको हम सिमुलेशन करके देखते हैं। सिमुलेशन, यहाँ से राइट क्लिक किए हम टूल पाथ के ऊपर, सिमुलेट,
सॉलिड वेरीफाई, इसको हम सिंगल स्टेप में चला सकते हैं यहाँ से। लेकिन अभी हमारा एंट्री जो है मटेरियल के ऊपर ही हो रहा है, हम चाह रहे हैं मटेरियल से बाहर हो एंट्री और एग्जिट। लिंक इन लिंक को यूज करना होगा। दोबारा टूल पाथ पर डबल क्लिक करेंगे, हमारा टूल पाथ खुल जाएगा पूरी ऑपरेशन। बस लिंक में गए हम, यहाँ से हम आर्क कर देते हैं। टूल का 60% और लिंक के लिंक कोड दोनों रहेगा, सेम एज रहेगा। तो जिस तरह से वो एंट्री होगा उस तरह से वो एग्जिट भी होगा। ओके, कैलकुलेट सेव एंड कैलकुलेट करते हैं। यस, अब दोबारा सिमुलेशन करके देखते हैं। ये होस्ट क्रेडिट में सिमुलेशन हो रहा है। इसको हम, इसमें बहुत कम टाइम लगता है, जल्दी दिखाता है। इसको हम सॉलिड वेरीफाई में करके देखते हैं। यार और बाहर आके डेप्थ ले रहा है। इसको हम हेलिकल करते हैं। अब हेलिकल करेंगे तो केवल कटर का एंट्री और एग्जिट ही बाहर होगा, बाकी एक बार में 1 mm डेप्थ पूरी प्रोफाइल पे लेगा, एक कटर बाहर नहीं आएगा। इसको सिमुलेट करके देखते हैं अभी। सॉलिड वेरीफाई, इसको हम स्पेस बार से भी चला सकते हैं। 0.5 ऊपर से चल रहा है। एक बार 2 राउंड पूरा किया। ये अभी कटर हमारा बाहर नहीं आया क्योंकि हमने हेलिकल में लिया है। ये पूरा चलते हुए मेरे में डेप्थ ले रहा है। उसके बाद हम यहाँ से प्ले कर देंगे इसको। पूरा प्रोफाइल कटने के बाद हमें देखना है कि मटेरियल इस पे है या नहीं है। उसके बाद यहाँ पे हमारे कलर सिंबल है, इस पर क्लिक करते हैं, एलिकेट करते हैं। ये हमारा ब्लू है, वो प्लस की साइड है। अगर 0.1 से ज़्यादा रहेगा तो यहाँ पे ब्लू आएगा जहाँ जहाँ, और रेड है -0.1 0.0 और ये 0.1 प्लस। अभी हमारे पास कितना मटेरियल है हम यहाँ से चेक कर सकते हैं वैल्यू डाल के। 0.4 एजुकेट, 0.5 एजुकेट। 0.5 मटेरियल है भाई, क्योंकि 0.5 में ये मेरा ग्रीन हो रहा है। अभी ये 0.5 और कटेगा। तो हमें फिनिश ऑपरेशन के लिए कुछ नहीं करना है, हम सीधा यहाँ से एग्जिट होते हैं। हम इस टूल को आके यहाँ से राइट क्लिक करके यहाँ से कॉपी करते हैं और इसी पे राइट क्लिक करके हम यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। वही सो ज्योमेट्री रहेगा, वही केवल हमें टूल चेंज करना है और फिनिश का प्रोफाइल ऑन करना है। डबल क्लिक किया, खुल गया। हम टूल छोटा ले लेते हैं यहाँ पे, एंड में हमने 10 का एंड में ले लिया इस बार। ओके, डाटा 2500, ये फिनिश का पैरामीटर है। डेप्थ वगैरह सब ऑटोमेटिक फिल रहेगा, कॉपी करने में बेनिफिट है। यहाँ से हम रफ ऑन ऑफ करके फिनिश ऑन करते हैं। फिनिश में फुल डेप्थ देना है या जो भी है स्टेप डाउन हम यहाँ पे दे सकते हैं। सेव एंड कैलकुलेट। देखिए, इसको हम कल सिमुलेशन करते हैं। मटेरियल चेक करते हैं इस पे है या नहीं। देखिए ये बिल्कुल 0.0 हो गया है मटेरियल। इस पे हमारा कहीं पे कुछ ब्लू लाइन नहीं है। ब्लू है जो इस प्रोफाइल पे, जो हमारा अंदर का पॉकेट बाकी है। ओके, इसमें हम एक ऑप्शन और है, इसमें फीचर्स वो है स्टेप ओवर। स्टेप ओवर से हम एक पॉकेट काटेंगे। हम दोबारा प्रोफाइल ऑपरेशन लेते हैं, न्यू,
हिस्ट्री। ओके, टूल्स हमने 25 का ले लिया, वही पहले वाला टूल ले लिया मैंने। लेवल में हम मैनुअल भी इनपुट भी कर सकते हैं, 20 mm जो हमारा है 1 mm। डायरेक्ट फिनिश का टूल पर हम इसमें चलाते हैं। कटर का हम देखते हैं लेफ्ट है राइट है, कटर बिल्कुल सही डायरेक्शन में है। उसके बाद हम लिंकिंग नाम रखेंगे, कैलकुलेट, ये हमारा बन गया। लेकिन अभी हमारा ये बन गया, इसमें हमें मटेरियल दिखाएगा, इस टाइप से बीच में मटेरियल दिखा रहा है। इसको हम स्टेप ओवर के द्वारा काट सकते हैं। वो स्टेप ओवर कहाँ से काटना है, मैं अभी ऑन कर रहा हूँ उसे। फिनिश ऑफ की हम रफिंग को ऑन करते हैं, स्टेप डाउन 1 mm देते हैं, क्लियर ऑफसेट को ऑन करते हैं। क्लियर ऑफसेट पे क्लिक करके उसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करते हैं 105 लगभग 50 mm आएगा आर्क इसका, 50 mm देते हैं। स्टेप ओवर हम 10 mm देते हैं। देखिए ये स्टेप ओवर में काटेगा। इस तरह का प्रोफाइल है, तो हम इस तरह से कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा यूज होने वाला है 2D का अंदर एक प्रोफाइल ऑपरेशन। इसी के बारे में कोई डाउट हो तो हमें कमेंट कर सकते हैं, और प्लीज़ मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें। थैंक यू। इस वीडियो में हम इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे इसके बाकी फीचर्स के बारे में। थैंक यू।